ये देखें जी, इसको मारा तोतों ने, ठीक है, और बहुत ज़्यादा जो है ना पूरी तरह मारा। ये बच्चा है, ठीक है, आप ये देख सकते हो कि इसके क्या हालात हैं। तभी मैंने इसको साफ़ किया, पहले तो बहुत ज़्यादा ही जो है ना गंदा था। अब इसको हम लगाते हैं पायोडीन इसके सर पे और दोबारा केज में डालते हैं और फिर देखते हैं कि क्या होता है। उम्मीद तो है कि ठीक हो जाएगा, बाकी चेक करते हैं। लो जी, पायोडीन तो हमने लगा दिया इसके सर पे, तो अब देखते हैं कि क्या होता है। लो जी, केज में डाल दिया, ये बैठा हुआ है, देखते हैं इसका क्या सीन बनता है। इन्होंने मारा।